दोस्तों छाती में बलगम है, सूखी खांसी है और गला दर्द है तो दोस्तों इसको ठीक करें 5 मिनट में। इसके लिए आपने लेना है 1 गिलास पानी लेना है, उसको गर्म करना है, उसके अंदर गुड़ डालना है थोड़ा सा, ठीक है, और आधा चम्मच अजवाइन, इलायची पाउडर, काली मिर्च, काला नमक और दोस्तों जो अदरक का जो पाउडर होता है वो डालना है और इसको हिलाना है आराम से। 2-3 मिनट इसको पकाना है। पकाने के बाद दोस्तों जब ये ठंडा हो जाएगा और दोस्तों इसका सेवन आपने सुबह शाम करना 1 चम्मच गर्म पानी के साथ में दोस्तों।